गुड मॉर्निंग दोस्तों, रस गैस चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं प्रोवेदा का कफ प्लस कोल्ड सिरप, जैसा कि आप फोटो में देख रहे हैं। अब हम बात करते हैं इसके अंदर क्या इंग्रेडिएंट्स हैं। तो इंग्रेडिएंट्स हैं अदुशा, तुलसी, मुलैठी, वचा, अपमर्च, पिपला। अब हम बात करते हैं बेनिफिट, इससे क्या फ़ायदे हैं। सपोर्ट टू रिलीफ कोल्ड कफ एंड फ्लू, यानी कि सर्दी खांसी में ये हमें मदद करता है। रिलीफ नोज एंड स्टॉप स्नेजिंग, नाक जाम हो गया है, नाक से पानी गिर रहा है, बार बार छींक आ रही है, उसमें भी ये सपोर्ट करता है, मदद करता है, राहत मिलती है। सपोर्ट टू ट्रीट होपिंग कफ, यानी कि काली खांसी में भी ये हमें बहुत मददगार होता है। सपोर्ट टू ट्रीट ड्राई मस्क कफ, यानी कि जमे हुए कफ के कारण हमें जो दिक्कत होती है उससे भी राहत मिलती है। प्रिवेंट रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, और गले में इन्फेक्शन यानी सांस लेने में जो दिक्कत होती है ये उसमें हमारी मदद करता है। अब हम बात करते हैं पैकेजिंग की। आप जो देख रहे हैं वो 200 ml का पैकेजिंग है। इसकी MRP 110 रुपये है और इसकी BB 47 है। दोस्तों, आप यहाँ तक हमारे साथ बने रहें, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।